टेस्टी होममेड कफ सिरप बनाने के लिए 1 चम्मच अदरक, कूटी हुई हरी इलायची, काला नमक, कुटी अजवाइन, गुड़ और कुटी हुई लौंग ले लेंगे। अब पैन में हम गुड़ को डालेंगे, 1 चम्मच पानी डालेंगे और इसे मेल्ट करेंगे। मेल्ट होते ही अदरक, लौंग, हरी इलायची, काला नमक और अजवाइन डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए 1 मिनट इसे हम पका लेंगे। एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र करेंगे। कैसी भी खांसी हो, सुबह शाम 1-1 चम्मच लीजिए, जड़ से खत्म हो जाएगा, राहत मिलेगी।